इस मामले से वाकिफ अफराद ने बताया कि पाकिस्तान के हिमायत याफ्ता दहशत गर्द गिरोहों और उसकी इंटर सर्विस इंटेलिजेंस ने भारत के पंजाब और जम्मू और कश्मीर में सरहद पार से इसल और गोला बारूद स्मगल करने के लिए अपनी सलाहियत बढ़ाने के लिए बड़े ड्रोन्स का इस्तेमाल शुरू किया है हिकाम ने बताया कि सिर्फ पंजाब में दीगर फजाई नकल व हरकत के अलावा 12 अगस्त 2019 से अब तक हथियारों के साथ ही पंजाब पुलिस को चार चीनी ड्रोन बाजियाफ्त हुए हैं लेकिन चीनी तजारती ड्रोन का आतिशी असलहे की नकलो हमल के लिए इस्तेमाल किया जाना इस मसले का सिर्फ एक हिस्सा है इंटेलिजेंस एजेंसियों ने भी सिक्योरिटी फोर्सेस को अलर्ट रहने के लिए ड्रोन्स के खतरे से आगाह किया है जो सरहद के करीब अहदाफ पर बमबारी के लिए इस्तेमाल होने वाले बोझ को ले जाने के काबिल हैं उदेदारों ने कहा कि भारत अपनी ड्रोन मुखालफत सलाहियतों को बढ़ाने के लिए जोर दे रहा है लेकिन आने वाले दो मौसम सरमा में पंजाब और जम्मू और कश्मीर में सरहद के पास धुंध के साथ हिंदुस्तानी सिक्योरिटी एजेंसियों की सख्त परख होगी क्योंकि ड्रोन के मजीद कतरों की तो की जा रही है